तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि आपके पास कोई ऐसी मूवी है जिसमें आवाज़ आगे या पीछे है तो आप उसे अपने मोबाइल से ही कैसे ठीक कर सकते हैं। आपको डिलीट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप प्ले इट में कैसे ठीक कर सकते हैं। इससे पहले MX प्लेयर में मैंने बताया था, यदि आपने उस वीडियो देखा है तो अभी जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि यह वीडियो देखने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो ही आप चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर सॉल्व नहीं होती तो सब्सक्राइब मत करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो तरीका बहुत ही सिंपल है, बस आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले आप प्लेट को ओपन कर लीजिए। तो अभी मैंने प्लेट को ओपन कर लिया है। अब आपको करना क्या है, जिस मूवी में आपको ऐसा प्रॉब्लम है उस मूवी को प्ले कर लेना है। तो अभी आपको आपके स्क्रीन पे बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको इन सब से कोई भी मतलब नहीं है। बस आपको कॉर्नर में 3 डॉट पे क्लिक करना है। तो अभी मैंने कॉर्नर पे क्लिक कर दिया है। अब फिर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, और अब आपको इस पे क्लिक करना है ऑडियो ट्रैक पे। तो आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक छोटा सा यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड जैसा कुछ दिख रहा है। तो अभी आपको इस पे सेकंड से कुछ मैनेज करने के लिए बोल रहा है। तो आपको इसे यूज़ कैसे करना है, जैसे कि आपकी मूवी में आवाज़ पीछे है तो आपको प्लस पे क्लिक करना है। जितना सेकंड पीछे है आप प्ले करके उतना आप देख सकते हैं, देख लीजिएगा अपने हिसाब से। और यदि बहुत ज़्यादा आगे है तो आपको माइनस पे क्लिक करके पीछे करना है। बस इतना कर देंगे, आपकी मूवी 100% सही हो जाएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।